صلوات محمد وعلى اللهم صل على محمد وعلى محمد. أعوذ بالله من الشيطان اللعين المجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله نعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. فبه نستعين وهو خير معين. والعاقبة للمتقين والجنة للموحدين والنار للعاصين. والصلاة والسلام على أكرم الأنبياء والمرسلين الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا ومولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد. سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. واللعنة الدائمة على أعدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم من الأزل إلى قيام يوم الدين. دعاء السلام ديوان زمان عجل الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل مليجك حجة ابن الحسن یہ سب بحمد اللہ ما فی السماوات والارض.
जमीन और आसमान में जो कुछ है वो अल्लाह की तस्बीह को बयान कर रहा है। इस जुमले की वसअत इस कदर ज़्यादा है, इसमें किसी चीज़ का इस्तिस्ना नहीं किया गया। क्या जमीन और आसमान में जो कुछ है वो अल्लाह की तस्बीह को बयान कर रहा है। बाज़ मखलूक़ात की तस्बीह ज़बान क़ाल से और बाज़ की तस्बीह ज़बान हाल से। कुछ वो हैं कि जो ज़बान से कहकर तस्बीह को बयान कर रही हैं। तस्बीह यानी खुदा के बेऐब होने का ऐलान करना, इसे कहते हैं तस्बीह या सुभान अल्लाह। जब आप नमाज में कहते हैं सुभान रब्बी अलअज़ीम व बिहम्दे, तो पाक है वो खुदा, सुभाना का तर्जुमा किया जाता है पाक है वो खुदा, यानी हर ऐब से पाक है वो खुदा, हर ऐब से मुनज़्ज़ह है वो खुदा। तो बाज़ मखलूक़ात हैं जो ज़बान से तस्बीह का ऐलान कर रही हैं और बाज़ हैं कि अपने वजूद से उसके गायब होने का ऐलान कर रही हैं। अब इसमें और मुफस्सिरीन के दरमियान मुख्तलिफ अक़वाल हैं, मैं उस तफ़सीली बहस में इस वक्त नहीं जाना चाहता। इसमें रवायात लिखी है मुफस्सिरीन ने, मसलन अबू उमदा इस्माइली जिनसे मशहूर दुआ शहर है और मुबारक पढ़ी जाने वाली, वो पाँचवें इमाम इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम का सलाम देखा
اسمو کل جلیل تو رب جلیل ہے تیرا نام بھی جلیل ہے وانا عبدک الذلیل اور میں تیرا ذلیل بندہ ہوں وان اسمی جبرائیل اور میرا نام جبرائیل ہے کہ وہ نور ہے اس نور نے مجھے کہا یہ کہہ دو اس نور دو جو چار ہزار مرتبہ طلوع ہوا میں نے چار ہزار مرتبہ دیکھا اسے مولا کائنات تشریف فرماتے سرکار اپنی مرتبہ نے اشارہ کیا مولا کا امامہ یوں تھا علی نے امامے کو کچھ بلند کیا پیشانی سے نور ظاہر ہوا جبریل کہتے ہیں خدا کی قسم اسی نور کو چار ہزار مرتبہ صلوات پر محمد و آل محمد کائنات پر فکر کی لیکن ذکر کو چھوڑ دیا
हमने सुभान अल्लाह का जिक्र किया, फिर को छोड़ दिया। आज दुनिया में जितने चैनल हैं कि जो इस किस्म के प्रोग्राम दिखा रहे हैं और मालूमात फराहम कर रहे हैं, तो एक भी मुसलमान नहीं कोई काम तो मुसलमान होगा इंसान, तो कितना अजीब है।
ويتكلم وينظر بشحم ويتكلم بلحم ويسمع بعظم انسان تو کتنا عجیب ہے چربی سے دیکھ رہا ہے گوشت سے بول رہا ہے ہڈی سے سن رہا ہے انسان تو عجیب ہے تو گوشت سے بول رہا ہے چربی سے دیکھ رہا ہے ہڈی سے سن رہا ہے اچھا آپ سے گزارش کر رہا ہوں دنیا بھر کا سارا گوشت لا کے جمع کر دیجیے اور اسے کہیں بول کے بتائیں زبان ایک تھوڑا سا تھوڑا گوشت ہے نا یہ بول رہا ہے دنیا کا سارا گوشت ایک جگہ جمع کر دیجیے بول کے بتائیں دنیا کی ساری ہڈی ایک ساتھ رکھ دیجیے سن کے بتائیں سن سکتی ہے ہڈی بول سکتا ہے وہ گوشت اس لیے کہ اگر گوشت میں روح نہ ہو اور روح ڈالنے والا خالق نہ ہو تو یہ گوشت گوشت رہ جائے گا بول نہیں سکتا وہ ہڈی ہڈی رہ جائے گی وہ سن نہیں سکتی مولا فرماتے ہیں کہ انسان تو عجیب ہے اب یہ جو گوشت کے ساتھ بول رہا ہے یعنی گوشت میں اللہ نے صلاحیت رکھی انسان کی کچھ اور بنا دیا تو نفس انسانی میں بہت سے آپ تصور کیجیے کہ انسان نسخے سے شروع ہوا اور پھر پیدا ہو گیا مختلف مراحل میں میں آگے جاتا ہوں یہاں سے لے کے یہاں روک کر گزارش کرتا ہوں خلقت کے مراحل تو پورے پورے ہو گئے خلقت ہو گئے انسان کی لیکن ہم مزید ارتقاء پائیں گول کو آگے لے کے بیان کیے لیکن غور فرمائیے نفس انسان کا خدا تک پہنچنے کے لیے لگی اللہ نے ہر انسان کو ایک نفس عطا کیا اور ختمی مرتبہ کو دو نفس عطا کیے ہر انسان کو ایک نفس عطا کیا جسم کے اندر اور محمد مصطفیٰ کو دو نفس عطا کیے ایک جسم کے اندر ایک جسم سے باہر اچھا اگر چلے میں کہوں تو نہ مانی قرآن کریم بھی کہہ رہا ہے اور حدیث بھی کہہ رہی ہے ایک شخص آیا حضور کے پاس اور پہلے سے ملتا جلتا جلتا احمد حمل امام احمد حمل کر لیے لیکن میں سرور کائنات کی روایت درج کرتا ہوں کہ حضور کے پاس ایک شخص آیا اور اصحاب بیٹھے ہوئے تھے سوال کیا کہ آپ کو سب سے زیادہ دوست کون ہے اپنے اصحاب کے کسی دوست رکھتے ہیں نام لیا ضروری ہے کہ وہ نام میں بھی آپ کی درج کروں تارا فلاں نام لیا یہ برادران سنت کی روایت درج کروں تو حضور نے کہا فلاں اس کے بعد اس نے کہا کہ سوما اس کے بعد کون آپ کو عزیز ہے تارا فلاں تیرے کون نام لے لیا اس کے بعد کیا سوما اس کے بعد کون عزیز ہے تارا فلاں کس کا نام لے لیا تو سننے والے کو بے چینی ہونے لگی اس میں نہیں ہوا کہتا ہے اینا علی ہوں علی کا نام نہیں لیتے آپ ارے آپ نے ان کا نام لیا ان کا نام لیا ان کا نام لیا علی کا نام نہیں لیا آپ نے حضور اپنے اس سے بات کر رہے تھے اپنے اصحاب کو دیکھا مسکرائے کہتے ہیں اینا ہادا یس الونی عن النفس اس بیچارے کو دیکھو یہ دوست اور نفس کا فرق ہی نہیں سمجھ پایا صلوات پڑھو محمد وآل محمد سرکار آتے ہیں امیر المومنین کے پاس کہا کہ اے ابو الحسن
जिक्र क्यों कहा? तो हुजूर ने जवाब दिया कि इस वक्त वुजू के आलम में नहीं था, नहीं चाहता था कि बगैर वुजू के तेरा नाम मेरी ज़बान पर आ जाए। नाम या अमीरुल मोमिनीन पर एक दुरूद भेज दे मोहम्मद व आले लिहाजा जब उसके पास
ईसाई आए, एक ईसाई आलिम तो उसके दरबार में 200 आदमी बैठते थे। तो आया उसने, सवाल किया, मैं सवाल करना चाह रहा हूं, ये बताइए कि आप ईसा को मानते हैं या नहीं मानते हैं? तो कौन मुसलमान कहेगा कि मैं नहीं मानता? सबने कहा मानते, कहा लेकिन मैं आपके मोहम्मद को नहीं मानता। तो उसे नबी माने जिसे दोनों मानते हो, या उसे माने जिसे एक मानता हो एक ना मानता हो? सवाल। अच्छा, दूसरा सवाल यह है कि क्या ईसा जिंदा है या इंतकाल कर पाते? सबने कहा कि ईसा जिंदा है, हमारा अकीदा है। तो मोहम्मद के बारे में क्या है? इंतकाल फरमा गए तो उसे नबी माने जो जिंदा हो, या उसे नबी माने जिसे इंतकाल हो गया? अरे बात बड़ी मकबूल है, उसके सवाल है। तो ये जो 200 बैठे हुए थे इनसे सवाल है, ये सोचते रहे बहुत देर तक। उसके बाद कहते हैं कि मामू हमें 3 दिन की मोहलत दे, हम जवाब लेकर तेरे पास आते हैं। इन्होंने इन्होंने ये काम किया कि 3 दिन तक मीटिंग्स की, और मीटिंग्स करने के बाद जब पहुंचे मामू के पास तो दरबार सजा, 200 यहाँ बैठे हुए, वो ईसाई आलिम बैठा हुआ है, मामू रशीद भी बैठा हुआ है। उसने कहा कि सवाल तो आया, उसने मामू ने कहा जवाब लेकर आए? कहा हुजूर लेकर आए। तो क्या जवाब है? कहा हुजूर ये मुसलमानों को गुमराह कर रहा है, लिहाजा वाजिब अदा कर रहे हैं, इसे खत्म कर दिया जाए, मुसलमान को गुमराह कर रहा है। तो ये जवाब है। तो जो तारीख में मामू ने उन उलमा को कहा ये चीजें का मैं आदमी को पढ़ नहीं सकता। तो एक बात समझ में आ गई कि अगर कोई दलील पेश करे और उसके जवाब में दलील ना बन पाए तो कत्ल कर देना, ये कुरान ही सुनना चली आ रही है। सलावत पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। उसने कहा कि क्या किया जाए, जब बगैर जवाब के दलील
अभी मोहम्मद का एक वारिस मदीने में जिंदा है? आप बुलाइए लिया तो सकती है ना, इसे एक बार से रसूल की मंजिल पर आता है और फिर अपने रस के इतवार से कुछ रस करना है बहुत कम है। मौला तशरीफ लाते हैं मामू की दरखास्त पर उस शख्स का जवाब देने के लिए और इस्लाम को बचाने के लिए। इमाम खान और इमाम अलबानी तशरीफ लाते हैं। दूसरे दिन भी बहस की
तीसरे दिन ये सोचा होगा कि हम बहस करेंगे या फिर के पास जाएंगे, कहेंगे कि हमारे समझ में नहीं आया ये कौन है, रसूल है नहीं है। तीसरे दिन जब उठने लगे तो कुरान ने जकड़ लिया, जब किसी के पास इल्म आ जाए उसके बावजूद वो कटुज्जती करे, वो हजर नहीं करे, तो उससे कह दो कबूल तालो मैं तू अपना अना वाबना हम, तो अपने बेटों को लाओ अपने बेटों को लाते हैं, वनिसा अना वनिसा हम, तो अपनी औरतों को लाओ अपनी औरतों को लाते हैं, वान को साथा वान को सको, तो अपने नफ्सों को लाओ अपने नफ्सों को लाते हैं। अल्लाह ने हर एक को एक ना सजा किया, खत्मी मर्तबत को दो ना सजा की, एक जिसम से अंदर एक जिसम से बाहर। अरे इस आयत पे बड़ी गुंजाइश थी, छोड़ दिया मैंने शायद उसको किसी घर की मजलिस में से। तमाम मुफस्सिरीन इस आयत के इतबार से, तमाम मुफस्सिरीन, हत्ता वो कुरान जो सऊदी अरब से छपता है उसमें भी आप जाकर देख लीजिएगा उस तफसीर में, हर अहलबैत की फजीलत की आयत में उन्होंने कोई ना कोई तहरीर में मानवी करने की कोशिश की है, उस आयत को उसके असली मकसद से हटा दिया हर आयत में। और दसवें एहतमाल पर लिखा कि शायद ये गदीर के मौके पर नाजिल हुई है, और वह ज़ईफ़ और बहुत ज़ईफ़ एहतमाल है जो शियों ने गढ़ा है। सैकड़ों रिवायतें इस बारे में, उसके बावजूद कहा कि दसवां एहतमाल है, बाकी नौ एहतमाल कुछ और है। तो कोई एक ऐसी आयत नहीं है कि जिसको ना बख्शा हो सिवाय आए मुआयना के। असल यहां पर तहरीर मुमकिन नहीं, सऊदी अरब से जो कुरान छपता है उसमें अल्लाह की लिखी है, वहां जो तफसीर लिखी है सही मुस्लिम की रिवायत है अनसार इब्न वकास, आल इब्न वकास से कि हुजूर ने जब ये आयत नाजिल हुई तो मंजिलन को जमा किया, और जब मंजिलन जमा हो गए तो हुजूर फरमाते हैं कि अल्लाहुम्मा हाउलाए अहले बैत है, खुदा ये मेरे अहले बैत है, और नफ्स की मंजिल में लेकर चले वाला कायनात। अच्छा नफ्स रसूल अली का होना, फखरुद्दीन राजी कह रहे हैं किताब में, अब फखरुद्दीन राजी कौन है, जैसे शियत में अल्लाह दवा दवाई साहिब कसीर मीजान जो उनका मकान मजुमा होता, वैसे फखरुद्दीन राजी साहिब कसीर कबीर अलबत्ता मरहूम अल्लामा ईशान हैदर जवादी साहब अल्लाह का हो, उन्होंने इस तफसीर पर तबसरा किया था एक बार किताब में लिखा है उनकी, कहा कि इस तफसीर में तफसीर के अलावा सब कुछ है। ये निशान हजरत वाले का अल्लाह मकामों का तफसीर आता तफसीर कबीर के बारे में, लेकिन बहरहाल राधा ने सुना तो बहुत मशहूर तफसीर है और इल्मी तफसीर है, कोई शक नहीं। इस आयत की तफसीर में लिखा कहा कि रसूल के नफ्स है अली, यानी अली नफ्स रसूल है, अरे नफ्स का मतलब क्या होता है, अली जमान के लफ्ज नफ्स, नफ्स यानी इसको कहते हैं ना माइसेल्फ, मैं खुद को यानी खुद को होना कोई फर्क ना हो। नफ्स रसूल का मतलब यह है कि हर वो चीज जो रसूल को हासिल है वो अली इब्न अबी तालिब को हासिल है, सिवाय उसके जिसे रसूल खुद इस्तेसा करते हैं, जिसे खुद एक्सेप्ट करते हैं, जो एक चीज को एक्सेप्ट किया हुजूर ने, कहा कि अंतमिन नहीं बिमंजिलत हारून मिन मूसा इल्ला अन्नहु ला नबिय्या बादी, ऐसी मेरे बात कोई नबी नहीं आया, यानी तू नबी नहीं है, इस चीज को एक्सेप्ट कर दिया, इसके अलावा जो कुछ रसूल को हासिल वो हमारे कायनात को हासिल है। और फिर फखरुद्दीन राजी लिखते हैं, मैं इससे ज्यादा आपके सामने अर्ज कर रहा हूँ, बात ज्यादा मैं मुकम्मल करूंगा यहीं से, उन्होंने अजीब जुमला लिखा, कहा कि चूंकि अली नफ्स रसूल है लिहाजा साबित होता है कि जिस तरह से रसूल सारे अंबिया से अफजल है वैसे ही अली इब्न अबी तालिब तमाम अंबिया से अफजल है, ये फखरुद्दीन राजी कह रहे हैं। और फिर अपने किताब तफसीर कबीर में एक हदीस लिखी के हुजूर ही इरशाद फरमाया, कहा मैं क्यों कह रहा हूं कि अली अफजल है, इसलिए हुजूर ने इरशाद फरमाया कि मन अरादा अय्यन दुरा आदम फी इल्मिही व नूहन फी अस्मिही व इब्राहीम फी कुल्लतिही व मूसा फी हैबतिही व ईसा फी सफतिही फलयनजुर इला अली इब्न अबी तालिब,
जो चाहता है, मन अरादा अन यंजुर आदम फी इल्मी, जो चाहता है कि आदम को उनके इल्म में देखे। वनूहन फी अज़्मी, नूह को उनके अज़्म में देखे। वह इब्राहिम फी खुल्लती, इब्राहिम को उनकी खुल्लत में देखे। वह मूसा फी हैबती, मूसा को उनकी हैबत में देखे। ईसा फी सफ़ती, ईसा को उनकी फजीलत में देखे। वल यंजुर इला अली इब्न अबी तालिब, और फिर चाहिए कि अली के चेहरे पर निगाह करे। यानी अली फजीलत के उस समंदर का नाम है जिसमें दूसरी फजीलतों के दरिया आके मिल रहे हैं। उस समंदर का नाम है जिसमें दूसरे दरिया आके मिल रहे हैं। यानी अगर फजीलतें फैल जाए तो सिलसिला अंबिया व मुरसलीन बनता है, अगर सिमट जाए तो नामे अमीरुल मोमिनीन बनता है।
दुआ है ये कि खुदा का शुक्र है खुदा की हमद है जिसने हमें अजीज ने विलायत की विलायत अता फरमाई मौलाए कायनात की विलायत पर कुर्बानी पेश की है सैयद शहदा ने करबला में इसलिए जब हुसैन को शहीद किया जा रहा था तो कहा वो खुदा ले अबीक है हुसैन तेरे बाप की दुश्मनी में तो शहीद कर रहे हैं कल इंशाल्लाह मैं कह रहा हूँ कि यहाँ से मौजूद आगे बढ़ेगा नफ्स की मंजिल से और उसमें अहले बैत की दुआएं हैं वो बड़ी कारामत है कि उन्होंने क्या फरमाया है नफ्स इंसानी के बारे में और क्या फरमाया है मारफत खुदा के बारे में और इंशाल्लाह कल यहाँ मजलिस के बाद दुआ कुरान का भी इत्तेमाम है और खुदा से गुजारिश है कि उस एतबार से तशरीफ लाइए और शिरकत फरमाइएगा कल शब जुमा है हमारे कायनात की दुआ हम पढ़ेंगे और इंशाल्लाह खुदा से अपने आप को करीब करने की कोशिश करेंगे अली ने कैसे रात नियाज किया और प्यारे आलम से अपने खुदा से कल इंशाल्लाह मजलिस के बाद होगी दुआ कुरान हुसैन से अली कहते हैं मुफ्तल से अली है हुसैन तेरे बाप की दुश्मनी ने तुझे मार रहे हैं बाद उलमा कहते हैं कि जब शहजादी जैनब और शहजादी उम्र कुलसूम का गुजर हुआ बादार कूफा और शाम से तो वहाँ यहूदियों की बस्तियाँ थी तो उन्होंने आकर कहा कि वो अली कि जिसने खैबर में तुम्हें शिकस्त दी थी उसकी बेटियाँ यहाँ पर आ गई हैं तो अपने पत्थर लेकर आया तुम्हें आग लेकर आया अली की दुश्मनी और बदला लिया गया वाला अली से शहजादी जैनब चाह रहा था कि बीवी का जिक्र हो जाए वो कोई मसाइल है मुसीबतों की माँ जिसने 5 साल की उम्र में माँ की शिकस्त का पहलू को देखा है माँ को दरो दीवार देखा है जिसने शहरे कूफा में बाप के सर पर जरबत देखी है बाप का सर जख्मी देखा है जिसने शहर मदीना में एक भाई के कलेजे के टुकड़े देखे हैं और जिसने करबला में एक भाई का मामा लाशा देखा है अजीब बीवी की मसूमियत है सैयद सज्जाद से किसी ने सवाल किया था कहा था कि मौला मेरे दोस्त ने देखा था कूफा में जब शहजादी जैनब कुबरा दाखिल हुई थी तो सर भी जख्मी था बाल खून से रंगीन थे और चेहरा भी जख्मी था चेहरा भी खून से रंगीन था मौला ये चेहरा क्यों खून से रंगीन था बाल क्यों खून से रंगीन थे सैयद सज्जाद ने कहा क्या सवाल करने वाले तूने एक बार फिर मेरे कलेजे को जख्मी कर दिया मुझे फिक्र हुई कि मेरे हिस्से में क्या आएगा मैंने वीडियो को देखना शुरू किया
हर बीवी की चादर लूटी जा चुकी थी, लेकिन मैंने देखा किसी की मजाक ना थी कि जैनब कोहरा से चादर छीन सकता। मेरे बीवी की हैबत ऐसी थी, कोई बीवी के करीब नहीं जा रहा था कि मैं अली की बेटी के पास आगे बढ़ा और मैंने चादर जैनब का हाथ डाला और मैंने चादर जैनब को छीन लिया। जैनब 55 वर्ष की है, लेकिन अली की बेटी है, गाजी की बहन है। एक दाने से चादर को खा लिया, खूनी जवान है, कहता मैं चादर खींचना चाहता था लेकिन मैं चादर खींच ना पाया। मैंने करबला की जमीन से एक पत्थर उठा लिया। मातम के बाद इस पूरे कार्यक्रम के लिए या उसे